भाई इंडिया चाइना टेंशन एक बार फिर हीट हो गई है। इस बार इशू है शक्सगम वैली का। इंडिया ने संडे को ऑफिशियली बोला कि शक्सगम वैली इंडिया का अभिन्न हिस्सा है और चाइना ने उसे इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है। स्टोरी थोड़ी डीप है भाई। 1948 में पाकिस्तान ने इस एरिया पर कब्जा किया और फिर 1963 में इसे चाइना को गिफ्ट कर दिया। अब चीना और पाकिस्तान मिलकर वहां एक बड़ी रोड बना रहे हैं ताकि ट्रेड और कनेक्टिविटी स्ट्रांग हो सके। कंस्ट्रक्शन स्टार्ट भी हो गया है। इंडिया ने इसे इलीगल बोला, लेकिन चाइना ने टिपिकल स्टाइल में रिप्लाई किया, ये हमारा पार्ट है, हम जो चाहे बनाएंगे। ऐप सिचुएशन देखकर लग रहा है कि बॉर्डर पर टेंशन और बढ़ सकती है। आप क्या सोचते हो भाई, इंडिया को इस कंस्ट्रक्शन को रोकने के लिए स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए या डिप्लोमेटिक सोल्यूशन बेस्ट है? कमेंट्स में बताओ।